तो बच्चों आज हम पढ़ेंगे बर्ड्स नेम। ये देखो प्यारे बच्चों, ये है पैरट। पैरट को हिंदी में तोता कहते हैं। ये देखो बच्चों, ये है किंगफिशर। किंगफिशर को हिंदी में किंगफिशर कहते हैं। ये देखो बच्चों, ये है कैनरी। कैनरी को हिंदी में कैनरी कहते हैं। ये देखो बच्चों, ये है पेंगुइन। ये देखो बच्चों, ये है हामिंग बर्ड। हामिंग बर्ड को हिंदी में हामिंग बर्ड कहते हैं। ये देखो डब। डब को पोख्ता कहते हैं। ये देखो बच्चों, ये है मकाऊ। मकाऊ को हिंदी में मकाऊ कहते हैं। ये देखो बच्चों, ये है बुलबुल। बुलबुल को हिंदी में बुलबुल कहते हैं।